अच्छा, आज की वीडियो में हम ऑस्कल्टेशन करेंगे। ऑस्कल्टेशन में हम चार हार्ट वेल्व चेक करते हैं और एक हम पॉइंट चेक करते हैं एर्म्स पॉइंट। तो चार हमारे पास वेल्व्स हैं, वो हम पहला चेक करते हैं फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में, जिसको माइट्रल वेल्व कहते हैं, लेफ्ट साइड के ऊपर। फिर हम करते हैं फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में, लेफ्ट साइड के ऊपर स्टर्नम के बिल्कुल साथ, वो हमारे पास होता है ट्राइकस्पिड। फिर हम करते हैं सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में, लेफ्ट साइड के ऊपर, वो होता है पल्मोनरी। और फिर हम करते हैं राइट इंटरकोस्टल स्पेस में, सेकंड वली में, वो होता है हमारे पास एओर्टिक। और फिर हम करते हैं एक और पॉइंट, थर्ड पॉइंट यानी एर्म्स पॉइंट, जिसको हम करते हैं थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस में, लेफ्ट साइड के ऊपर। उसके बाद पहला स्टेप इसमें ये होता है आपके पास कि जब आप आते हैं पेशेंट को राइट साइड से अप्रोच करते हैं, आप उसको ग्रीट करते हैं, बताते हैं कि आज हमने आपकी छाती का मुआयना करना है, इसमें आपको जरा भी तकलीफ नहीं होगी, क्या मुझे आपकी इजाजत है। और इसमें आपको एक्सपोजर चाहिए होता है पूरा ऊपर नेक तक। तो आप या तो खुद एक्सपोज कर देते हैं, आप उससे कहते हैं कि वो एक्सपोज कर ले। एक्सपोज करने के बाद आपका सबसे पहला काम है कि आपने स्टेथ ठीक तरह पहनने है। तो उसमें आपका ये पॉइंट है कि जो आपकी स्टेथ की जो ईयर पीस होता है उसमें इंटीरियर साइड पे वो कनकेव होता है। स्टेथ पहन के आप चेक करते हैं कि आपका कौन सा पोर्शन उसमें से चल रहा है, या तो डायफ्राम वाला या बेल वाला। तो आप दोनों तरफ टैप करते हैं। मेरा इस वक्त डायफ्राम वाला पोर्शन ओपन है। एक्सपोज करवाने के बाद हमने सबसे पहला काम ये करना होता है कि हमने पेशेंट की कैरोटिड आर्टरी लोकेट करके उसके ऊपर हाथ रखना होता है। और फिर आप करते हैं यहाँ से अपनी इंटरकोस्टल स्पेसेस लोकेट, यानी क्लेविकल के नीचे फर्स्ट, उसके बाद फिर सेकंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ और फिर फिफ्थ लोकेट करने के बाद मिड क्लेविकुलर लाइन में आप यहाँ पे स्टेथ रखते हो और अपना हाथ रखते हो कैरोटिड पे। कैरोटिड पे हाथ आपने चारों ऑस्कल्टेशन वेल्व्स करते हुए रखना है। सबसे पहले यहाँ पे माइट्रल, फिर माइट्रल के बाद आप सेकंड वेल्व करते हैं यहाँ पे आपके पास ट्राइकस्पिड, उसके बाद करते हैं यहाँ पे सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस ऑन द लेफ्ट साइड पे पल्मोनरी, और फिर सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस ऑन द राइट साइड के ऊपर एओर्टिक। ये चार वेल्व्स करने के बाद आप अपने इसको रोटेट करते हो ताकि आपके पास इसका जो बेल वाला पोर्शन है वो ओपन हो जाए। उसके बाद आप उसको टैप करके दोबारा चेक करते हैं और उसके बाद एक इन्वर्टेड जी बनाते हो, यानी उल्टे इन चारों वेव्स को पिलपेट करते हो और उसी तरह से आप कैरोटिड पे हाथ रखते हो। यानी सबसे पहले आपके पास होता है यहाँ पे एओर्टिक, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में राइट साइड के ऊपर, फिर आपके पास होता है पल्मोनरी, सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस में लेफ्ट साइड के ऊपर, फिर आपके पास होता है ट्राइकस्पिड, फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में राइट साइड के ऊपर, और फिर आपके पास होता है माइट्रल, जो आपके पास होता है फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में लेफ्ट साइड के ऊपर। फिर आपके पास होता है थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस में एक पॉइंट होता है एर्म्स पॉइंट, जो हमारे पास होता है लेफ्ट साइड के ऊपर, वो होता है हमारे पास ट्राइकस्पिड से ऊपर, यानी यहाँ पे स्टर्नम के लेफ्ट के ऊपर।